तो आज मेरी दुकान पर एक कस्टमर आया खांसी की दवा लेने। उसने मुझसे पूछा मुझे कोई ऐसी सिरप बता जो खांसी में बेस्ट हो। मैंने उसको टॉप 5 सिरप बता दी जो खांसी में बहुत ज़्यादा बेस्ट है। नंबर मैंने उसको बताया टॉसेक, जो कि बहुत अच्छा सिरप है और उससे खांसी में बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, बहुत पुराना सिरप है, खांसी में फ़ायदा करता ही करता है। दूसरे मैंने उसको बताया आस्ताकाइन, जो मैनकाइन कंपनी से आता है। इसके रिजल्ट शानदार हैं दोस्तों, और ये भी अच्छा सिरप है खांसी के मामले में। तीसरे मैंने उसको बताया आस्ताकाइन एलएस, जो कि सर्दी में भी काम करता है और खांसी में भी काम करता है। ये भी मैनकाइन कंपनी का आता है, ये भी अच्छा सिरप है। चौथे में मैंने उसको बताया डाबर की तरफ से आने वाला हनीटस, जो कि एक आयुर्वेदिक सिरप है, इसके भी अच्छे रिजल्ट हैं और यह भी अच्छा सिरप है खांसी के लिए। पाँचवें मैंने बताया अगर आपको गीली खांसी है यानी बलगम बारी है, तो उसके लिए आपको सही रहेगा ब्रोजेटेक्स, जो कि बहुत अच्छा सिरप है और बहुत अच्छी कंपनी का सिरप है।